1958 में रेडियो लक्समबर्ग ने एक ऐसा चैलेंज रखा जिसने लोगों के होश उड़ा दिए। उन्होंने कहा कि अगर कोई बंदा बिना रेफ्रिजरेटर के ट्रक में 3000 किलो वजनी बर्फ को नॉर्वे से लेकर सेंट्रल अफ्रीका ले जाए, जो कि लगभग 8500 किलोमीटर लंबा सफर है और जिसमें बीच में 50 डिग्री सेल्सियस गर्म रेगिस्तान भी पड़ता है, तो वो उस बंदे को इनाम में $50 मिलियन देंगे। शुरुआत में तो इस चैलेंज को किसी ने एक्सेप्ट नहीं करा, पर बाद में ग्लासवर्ड कंपनी के मैनेजर ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट करा। पर गाइस, कुछ दिनों बाद रेडियो लक्समबर्ग ने ये चैलेंज वापस कर लिया, पर यहाँ पर ग्लासवर्ड कंपनी के मैनेजर ने तब भी ये चैलेंज पूरा करने की ठानी। उन्होंने कड़ी मेहनत के बाद उस 3000 किलो वजनी बर्फ को सेंट्रल अफ्रीका पहुंचा दिया। जब बर्फ का वजन नापा गया तो वो 2714 किलोग्राम निकली, यानी कि सिर्फ 11% बर्फ ही पिघली थी। इस चैलेंज की मदद से ग्लासवर्ड कंपनी के शेयर में बहुत उछाल आया और आज भी ग्लासवर्ड कंपनी ग्लावा नाम से इंसुलेशन मटेरियल बनाती है।